बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मिर्ज़ा अहमद जमील है और मैं चकवाल से बिलोंग करता हूँ। मैं खुद पाकिस्तान एयरफोर्स में हूँ और मैंने पहले बहुत ट्रीटमेंट करवाई है, CMH से भी, MH से भी, इस्लामाबाद से भी। तो मुझे कुछ अफाक़ा नहीं हुआ। बस कुछ टाइम के लिए आप मेडिसिन ले लें और ठीक हो जाएंगे, लेकिन फिर जैसे मेडिसिन का असर ख़त्म होगा आपको दोबारा पेन शुरू हो जाएगी। तो फिर मैंने YouTube पे सर्च किया CPT के नाम से। तो इसमें सलाम शहजाद साहब थे, इन्होंने अपनी वीडियोज़ वगैरह डाउनलोड अपलोड की हुई थी और वीडियोज़ वगैरह मैंने देखी हैं। तो मैंने इनसे कंसल्ट किया। आज मेरा लास्ट सेशन था, 3 दिन का सेशन होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने आप को 95% फिट करार देता हूँ और मैं सजेस्ट करता हूँ कि जिस बंदे को भी अपनी बैकबोन का प्रॉब्लम है वो एक दफ़ा ज़रूर सलाम शहजाद से कंटेक्ट करें और वो आके अपना ट्रीटमेंट करवाएं।